हेलो एवरीवन। अगर आपकी भी बाइक धुआं देती है या फिर स्मोक करती है तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, हमारी बाइक धुआं क्यों देती है? इसकी दो कंडीशन होती हैं, या तो आपके रिंग पिस्टन वर्क करना बंद कर गए हों या फिर आपका क्रैंक केस में प्ले आ गया हो। वेल गाइस, ये दोनों ही अपने आप में एक अलग टॉपिक हैं, पर आज का टॉपिक है हाउ टू सेव योर इंजन ऑयल। अगर आपकी बाइक बहुत ज़्यादा चल चुकी है, 60-70 हज़ार किलोमीटर चल चुकी है और वो थोड़ा थोड़ा इंजन ऑयल उठाने लगी है, तो आपको क्या करना चाहिए? दोस्तों, मेरे पास मेरी बाइक है पल्सर 135, जो भी इंजन ऑयल उठाने लगी है, जिसको मैं 57,000 किलोमीटर चला चुका हूँ। इंजन ऑयल कंजप्ट तो करती ही है, प्लस वो थोड़ा थोड़ा धुआं भी देती है। इंटरनेट पर काफ़ी रिसर्च करने के बाद मुझे एक प्रोडक्ट का पता चला जो इस बारे में डील करता है। तो दोस्तों, प्रोडक्ट वो है वेक्सपॉल इंजन ऑयल सेवर। आप देख सकते हैं, दिस इज़ द प्रोडक्ट। ओके, इसको आप बाइक में नहीं, किसी भी कार या फिर बाइक किसी भी उसमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और ये आपकी बोतल जो आती है ये 250 ml की होती है। इसका जो सबसे बड़ा मेन बेनिफिट है, ये आपके इंजन ऑयल को कंबशन चैम्बर में बर्न होने से रोकता है। सेकंड, इसके जो प्लस पॉइंट्स हैं वो आपके इंजन की नॉइस को कम करता है और आपके इंजन को स्मूथ भी करता है। आप ज़रूरी नहीं कि आप इसको सिर्फ इंजन ऑयल सेवर की तरह यूज़ करें, आप इसको यूज़ अपनी बाइक में इसकी लाइफ और इसकी स्मूथनेस बढ़ाने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपका इंजन हार्श चलता है तो तब भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। सो देखते हैं, आइए इस प्रोडक्ट में कितना दम है, क्योंकि मैंने अब तक इस प्रोडक्ट के बारे में कोई भी अच्छे रिव्यूज़ और कमेंट्स यूट्यूब या फिर गूगल पर नहीं देखे हैं। सो माय फ्रेंड्स, आपको इंजन ऑयल सेवर को डालने के लिए ये सामान चाहिए। एक फ़नल चाहिए, एक 100 ml की बॉटल चाहिए, एक पिलास चाहिए और अपना इंजन ऑयल सेवर। ओके, मैंने इस 100 ml की बॉटल पे निशान लगा लिया है 50 ml पे, क्योंकि ये 1 लीटर इंजन ऑयल पे 50 ml ही पड़ता है। सपोज़ आपकी बाइक में 2 लीटर ऑयल पड़ता है तो 100 ml, और अगर आपकी बाइक में या फिर कार में 5 लीटर ऑयल पड़ता है तो आप 250 ml यूज़ करेंगे। ये देखिए, ये 100 ml की बॉटल है, 100 ml, और मैंने इस पर हाफ पे निशान लगा लिया 50 ml पे। ये मेरी बाइक है पल्सर 135 जो स्मोक करती है। मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें किस तरह का स्मोक आता है। ओके, ये देखिए, बाइक 57,680 किलोमीटर चल चुकी है अभी तक। तो बाइक स्टार्ट करते हैं, चलिए देखते हैं बाइक किस तरह का स्मोक कर रही है। आई होप तो आपको कैमरे में दिख रहा हो वाइट स्मोक, थोड़ा थोड़ा मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो हल्का हल्का वाइट कलर का स्मोक बाइक कर रही है, ठीक है। इंजन को मैं पहले ही वार्म अप कर चुका हूँ। इसके लिए आप या तो बाइक 5 मिनट के लिए आइडियल पे छोड़ सकते हैं, या फिर एक राइड करके बाइक में इंजन ऑयल सेवर डाल सकते हैं, ठीक है। तो आइए चलिए डालते हैं। तो दोस्तों, आइए अब इसको डालते हैं। मैंने 50 ml इसमें कर लिया है। ओके, और अब ये गाढ़े जेल की तरह है। एक्चुअली मुझे लगा था ये सिर्फ इंजन ऑयल की तरह होगा, पर ये एक जेल की तरह है, एक जेली बीन की तरह है। ये देखिए। ओके, तो हम इसको इसमें डालते हैं। ये देखिए, ये बहुत गाढ़ा है, बहुत ही ज़्यादा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं बाइक चला चुका हूँ लगभग 124-25 किलोमीटर, और आप देख सकते हैं इसका स्मोक बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। आफ्टर यूजिंग वेक्सपॉल मेरी बाइक का स्मोक बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। मैं आपको रेस देकर दिखाता हूँ थोड़ा। बिल्कुल ज़ीरो स्मोक, बिल्कुल ज़ीरो, आपके सामने है। किसी भी एंगल से आप देख लीजिए, कोई स्मोक नहीं दिखेगा आपको। भाई मुझे तो नहीं दिख रहा, अनबिलीवेबल।
मुझे तो लग रहा था ये प्रोडक्ट फेक होगा, पर ये वाकई में बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। दोस्तों, इस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद मेरी बाइक ने इंजन ऑयल कंजप्शन करना बिल्कुल ना के बराबर कर दिया है और स्मोक भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। ऑलमोस्ट मैं 99.9% बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट को यूज़ करने का वक्त। इस प्रोडक्ट को यूज़ करने का जो सही समय है वो है आप इंजन ऑयल चेंज करते वक्त इस प्रोडक्ट को आप यूज़ कीजिए। और इंजन ऑयल चेंज करने से पहले आप अपने इंजन को फ्लश ज़रूर कर लीजिए ताकि उसमें से सारा स्लज बाहर निकल जाए। और इस प्रोडक्ट में अगर आप बाद में मतलब सपोज आप 500 या इससे ज़्यादा चला चुके हैं और उसके बाद इस प्रोडक्ट को यूज़ करें तो शायद हो सकता है कि ये उतना बेनिफिशियल ना हो पाए। दोस्तों, मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, आपको इस प्रोडक्ट को तभी यूज़ करना है जब आपकी बाइक बहुत ही लाइट स्मोक करती हो या फिर इंजन ऑयल कंजप्ट करती हो। अगर वो धुआं देती है, बहुत ज़्यादा धुआं देती है, तो तब ये प्रोडक्ट उस कंडीशन में प्रोडक्ट काम नहीं करेगा, क्योंकि उस कंडीशन में आपको रिंग पिस्टन ही करवाने पड़ेंगे। आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करे, क्योंकि ये प्रॉब्लम कभी ना कभी सभी के साथ आती ज़रूर है एक टाइम के बाद। दोस्तों, अगर आप इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से इस प्रोडक्ट को ख़रीद सकते हैं।